लड़का कहता है लगता है मेरी बीबी आ गई, तुम जल्दी से कहीं पर छिप जाओ। तो लड़की पेड़ के पीछे जाके छिप जाती है। तभी बीबी लड़के के पास आकर कहती है आप यहाँ क्या कर रहे हो? तो लड़का कहता है तुम यहाँ कैसे, ऑफिस नहीं गई क्या? तो लड़की कहती है नहीं, आज ऑफिस में काम नहीं था, तो मैंने सोचा हम दोनों कहीं पर घूमने चलेंगे। तो लड़का बीबी को गले लगा लेता है। तो उसकी गर्लफ्रेंड पीछे से जाने लगती है, तो बीबी उसे रोक लेती है और कहती है कहाँ जा रही हो, तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तो लड़का कहता है तुम जानती हो इसे? तो लड़की कहती है बस करो, कब तक झूठ बोलोगे? मुझे पता है ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड है, तुम्हें शर्म नहीं आई? तुम इसके लिए मुझे धोखा दे रहे थे। तो लड़का पूछता है तुम्हें हमारे बारे में कैसे पता चला? अब जो लड़की ने बताया देख कर जाना, उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बीबी कहती है जब मैं ऑफिस से लौट कर आ रही थी तो मैंने तुम्हें इसके साथ देख लिया था और अब मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मुझे तुमसे तलाक चाहिए।